मैं आलू हूँ, सीधा सादा दिखता हूँ पर हर खाने में जान डाल देता हूँ। साधारण दिखना कमजोरी नहीं। मैं गाजर हूँ, सीधा खड़ा रहता हूँ, जमीन पर छोटा दिखता हूँ पर अंदर पूरा पोषण भरा है। शांति से बढ़ना भी ताकत ही होती है। मैं प्याज हूँ, मेरी परतें खोलो तो कहानी मिलती है। कभी आंसू लाता हूँ पर स्वाद भी मैं ही बढ़ाता हूँ। हर गहराई में एक सीख छुपी होती है। मैं टमाटर हूँ, थोड़ा खट्टा थोड़ा मीठा पर हर डिश को जिंदा कर देता हूँ। रंग भी देता हूँ, स्वाद भी देता हूँ। जिंदगी में संतुलन ही असली मजा है। मैं चिप्स का पैकेट हूँ, छोटे छोटे टुकड़े हूँ पर खुशी बड़े बड़े पल में देता हूँ। कभी हल्का सा क्रंच भी मूड बदल देता है। मस्ती भी जिंदगी का जरूरी हिस्सा है।